डॉक्टर को। ओ गुरुदेवाय नमः, ओ गुरुदेवाय नमः, ओ गुरुदेवाय नमः। सर्वप्रथमे प्रभुपाद गुरुस्वामींकर चरणबिंदरे कोटि कोटि सहस्र कोटि आभम प्रणाम। तत्संग संगे मोर भाई भौणी मानू सप्रेम गुरुस्वामी, मु सर्वप्रथमे ठाकुर को मो रवि भाई पाखु शुणी। आम रवि भाई शुणी आमको गोटे मन भितर गोटे आनंद जाग्रत है। तेणु किछि दिन पर आम ठाकुर पाख को मागा जीवापाई गाड़ी फाड़ी सब ठीक कलु, किंतु मोर जीवार ठाकुर पाख को जीवार पूर्व मोर गोटे मन भितर गोटे उंकी मारा। कौन ना मोर गाड़ी रे बसिक जीवासिवा करने मोर सब बांति हुए। तेणु रवि भाई शुणु शुणिलु जे से निजे जगन्नाथ शरीर धरिकी आसी। तेणु मु जीवा पूर्व गाधी बुड़ी जत घर बाहर सेत कौचि ठाकुर को जदि तमें जदि भगवान तेरे तमें जदि जगन्नाथ निजे तेरे मु गाड़ी में जीवा आसवा भितर मोर जमी बांति हे ना। महांगारू ठाकुर दर्शन करी धारा धरिकी आसलु। से फेर भितर मत मोर भाई मैंने कहते तुम्हें भाई केत सन्ध्या रात केत तुम गाधी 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 पड़ चो पूरा फ्रेश देखा जाऊ मुह पूरा चकचकिया जना पड़ी बोली मत प्रश्न कर। तेणु मु जान ली जे ठाकुर मत जो बांति हुए से बांति हेटा बंद कर दी। मुह मोर पूरा फ्रेश अच्छी गाड़ी में बसिक जीवा आसवा भितर भी खिया पिहार तो ठीक समय ना तथापि मोर मु मत जो भाई मैंने कहले जो तुम फ्रेश कौटी गाधी पड़ चो आते प्रश्न कले मुझे जान ली जो ठाकुर ठीक अच्छा आ मोर बांति भी जीवा आसवा भितर बांति हुए ना। से दिन रु मोर आ गाड़ी में जीवा आसवा कर मत बांति हुए ना। यहाँ मोर ठाकुर मत बंद कर आसी कर्मधारा कलु। कर्मधारा करवा भितर आमको ठाकुर पादुका गाँ को आने रवि भाई द्वारा आलोचना है। पादुका आम ठाकुर पादुका ठाकुर ऑर्डर पाई आम आनलु। मो तो जी ठाकुर को मागिथिली से भितर मु जाणीगली जे प्रभु निजे भगवान शरीर धरिकी आसंती। आम घर सत्संग होता है जे अनुकूल चंद्रकर सत्संग होता है से मत बहुत माने जोर जबरदस्त करते तुम्हें ये दीक्षा नि। किंतु छुआ बल गोटे मो मन भितर मु एक नंबर ठाकुर किए सी पी जुग अनुसार शरीर बोक आसुच्चे तो बहिरे शास्त्र शुणी। तेणु कली जुगने किए आसो मुझा को देखा करी। तेणु मुझे बर्तमान मोर समय है मुणकर अनुकूल चंद्र पाखे दीक्षा ले पारि ना। सत्संग शुक्रवार दिन आम बारी ठाकुर नियम देखते तेणु से अनुसार आम सत्संग चले एमती कर्मधारा कर चलीचु। ता भर मोर गोटे जदि सी जगन्नाथ तेरे से जगन्नाथ बोली मुझे जानी
ଏଇଟା ମୋ ମନ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଉଙ୍କି ମାରୁଛି। ତା ଭିତରେ ଆମର ସତ୍ସଙ୍ଗରେ ଆଉ ମୋର ମନ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଉଙ୍କି ମାରୁଥିଲା ଯେ ସେ ଜଗନ୍ନାଥ ଯେ ମୁଁ ଜାଣିବି କେମିତି। ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ପୁରୀରେ ନବକଳବର ହେଲା ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର, ସେତେବେଳେ ଆମର ଶାଖା ଗୃହରେ ଆମେ ଯେଉଁଠି ଯେଉଁ ମେଢ ଉପରେ ପାଦୁକା ରଖିଛୁ, ସେଇ ପାଦୁକା ଭଗବାନ ଭାଇ ପୂଜା କରୁଛନ୍ତି। ସକାଳ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ପୂଜା ହୁଏ। ସେଇ ପୂଜାରେ ଯେତେବେଳେ ପୁରୀରେ ନବକଳବର ଠାକୁରଙ୍କର ହେଲା, ସେତେବେଳେ ଦିନେ ସକାଳୁ ଯାଇକି ପୂଜା କଲେ ଯେତେବେଳେ ଭଗବାନ ଭାଇ, ଆମର ପାଦୁକା ଉପରେ ଯେତେ ପ୍ରକାର ସବୁ କପଡ଼ା ଥିଲା, ସବୁ କପଡ଼ା ସବୁ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ହେଇଯାଇଛି। ପାଦୁକା ଉପରେ ସବୁ ଜାକି ହେଇଯାଇଛି ଆଉ ସବୁ ଏକାଠି ଠୁଳ ହେଇଯାଇଛି। ତେଣୁ ସିଏ ସେଦିନ କହିଲେ ମୂଷା ଫୁସା ହେଇଥିବେ, ତେଣୁ ତାକୁ ସଜାଡ଼ି ଦେଲେ, ସଜାଡ଼ିକି ପୂଜା କରିକି ଘରକୁ ପଳେଇଲେ। ପୁଣି ତା ପରଦିନ ସକାଳେ ଆସିଲା, ଯେତେବେଳେ ସେଇ ଅବସ୍ଥା, ସିଏ ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ମୋତେ ସକାଳୁ ଆସିକି ଭଗବାନ ଭାଇ କହିଲେ ବାବୁ ଆସ ଦେଖିବ ଟିକେ ଆଉ ଠାକୁର ଘରେ କ'ଣ ହେଉଛି, ମାନେ କେତେ ଦିନ ହେଲାଣି କ'ଣ ହେଉଛି ନା। ଗତକାଲିରୁ ପାଦୁକା ଉପରେ ସବୁ ସମସ୍ତ ଲୁଗା ଯେତେ ତାଙ୍କର ଠାକୁରଙ୍କର ଦିଆହେଇଛି, ସେ ଲୁଗା ସବୁ ଗୁଛା ହେଇକିରି ଉପରେ ଢବେଇ ହେଇକିରି ରହିଛନ୍ତି, ଆଉ ଯେତେ ସବୁ ବଡ଼ ବିଛଣାଟା ବି ତା ଉପରେ ଲାଗିକି ରହିଛି। ତେଣୁ ମୁଁ ଯାଇକି ଦେଖିଲି, ଦେଖିଲି ଏମିତି ସବୁ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ଲୁଗା ସବୁ ଠାକୁରଙ୍କର ଯେତେ ବିଛଣା ସବୁ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ଜାକି ହେଇକିରି ରହିଛି। ଗତକାଲି ଏଇଆ ହେଇଥିଲା, ମୁଁ ତାକୁ ସଜାଡ଼ି ଦେଇକି ମୂଷା ଫୁସା ହେଇଥିବା ଠୁଳେଇ ଦେଇଛନ୍ତି ବୋଲି ଭାବିକି, ଆଉ ସିଏ ଆର ଦିନ ବି ମୋତେ ଡାକିତେ ଆସିବା ପରେ ଦେଖିଲୁ ଯେ ଘଟଣା ଗତକାଲି ହେଇଛି, ଆଜି ହେଇଛି। ମୋ ମନ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଚିନ୍ତାଧାରା ପଶିଲା, କ'ଣ ପାଇଁ ଏମିତି ହେଲା। ତେଣୁ ମୋ ମନ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଚିନ୍ତାଧାରା ଆସିଲା ଯେ ନବକଳବର ପୁରୀରେ ଯେତେବେଳେ ହେଇଛନ୍ତି, ପ୍ରାୟ ଠାକୁରଙ୍କର ଲୁଗାଗା ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ନୂଆ ଲୁଗା ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିବାକୁ ବୋଲି ଠାକୁର ଅର୍ଡର କରୁଛନ୍ତି ବୋଲି ମୋ ମନ ଭିତରେ ଚିନ୍ତା ହେଲା। ମୁଁ ପୁଅକୁ କହିଲି ଟଙ୍କା 2000 ଧରିକି ଯାଅ, କେଉଁଝରରୁ ଠାକୁରଙ୍କ ଡ୍ରେସ ଯେତେ ଯାହା ଲାଗୁଛି ଏଠି ସବୁ ଜିନିଷ ଧରିକି ଆସ। ସେଦିନ ଧରିକି ଆସିଲେ ତାକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିଦେବା ପରେ ଦେଖା ହେଲା, ଆଉ ସେମିତି ଆଉ ବ୍ୟତିକ୍ରମ ଦେଖା ହେଲା ନାହିଁ। ସେଠୁ ମୁଁ ଜାଣିଲି ସେ ନିଜ ଜଗନ୍ନାଥ, ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ପରିଚୟ କରୁଛି, ମୋତେ ବହୁତ ମନୋଦୁଃଖ। ଏ ଜିନିଷଟା ଜାଣିବା ପରେ, ଏତେ ସବୁ ଜାଣିବା ପରେ ପୁଣି ଆଉ ଗୋଟିଏ ଆମର ଗୋଟେ ସତ୍ସଙ୍ଗ ହୋଇଥାଏ, ସାପ୍ତାହିକ ସତ୍ସଙ୍ଗ। ସତ୍ସଙ୍ଗରେ ଆମର ପୂଜକ କ'ଣ କ'ଣ ଜିନିଷ ଦେଇକି ଭୋଗ କରିଥିଲେ, ଯଦି ଭୋଗ କରିଥିଲେ ସତ୍ସଙ୍ଗ ସରିବା ପରେ ସମସ୍ତ ଭାଇ ଭଉଣୀ ଖାଇବା ପରେ ଠାକୁରଙ୍କର ଭୋଗ ସବୁ ପିତା ହେଇଯାଇଥିଲେ, ତେଣୁ ଆମେ ଆଉ କିଛି ଭାବିପାରିଲୁ ନାହିଁ। ଏଇ ପିତା ହେବାଟା ଆଲୋଚନା ହେବା ଆମେ କ'ଣ କରିବୁ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଆମର ଚରମ ବହି ବାହାରେ, ସେଇ ଚରମ ବହିରେ ଲେଖା ହେଇକି ବାହାରିଛି, ଠାକୁର ଲେଖିଛନ୍ତି ଯେ ଏଇ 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 ଜିନିଷ ଭୋଗ ସବୁ ଆଉ ଏଇ ପାତ୍ରରେ କଂସା ପାତ୍ରରେ ରଖିବ ନାହିଁ, ତେଣୁ ରଖିଲେ ଭୋଗ ପିତା ହେଇଯିବ। ତେଣୁ ଆମେ ସେଠୁ ଜାଣିଲୁ ଯେ ସତ୍ସଙ୍ଗରେ ଆସିକି ଠାକୁର ଭୋଗ ଗ୍ରହଣ କରୁଛନ୍ତି।
लोक कहते जे ठाकुर भोग खाती ना खाली बासना दिया था किंतु मु उपलब्धि करी जे ठाकुर भोग को ग्रहण करती ये तो भोग बाबदे जहाँ अनुभूति थिला कहली पी आहरी अनेक अनुभूति अच्छी जहा कि किसी मुहूर्त भी अनुभूति देखा अनुभव करा तापरे आमर गोटे सत्संग होता है गदा भाई घर गोटे सत्संग होता है से सत्संग ठाकुर विग्रह रखिके आम पूजा सत्संग करमर गोटे कैमेरा थिला कैमेरा रे आम ठाकुर विग्रह को से कैमेरा द्वारा सत्संग फोटो उठे रखा होता ता पूर्व आम गदा भाई नुआ घर हो ठाकुर से जन आम गदा घर को टे जा तेणु जीवा पूर्व ठाकुर पुणी कही बाउरीपदा जीवा गदा भाई गदा घर को जीवा गदा घर को जीवार गोटे आचरित जिनस से भाई मान को दिया दिज एक आम कान बाजि तेणु आम सत्संग सर पर कैमेराटा लेकिन केन्दर फटो को धोकी आनली धोकी आने पर आचमित जिनस कौन आगे ठाकुर कौटी देले आम तो किसी जापरल तेणु फटोटा देखापुर जनागला जो आकार ठाकुर विग्रहटा को बंधाई से बंधा भितर फटोटा ठाकुर न रही से बंधार बाहर को चेयर पकई आसिक ठाकुर बसी फटो देखाला ये गोटे आमर अनुभूति परवर्ती पर्यायर आम थे शक्ति भाई सांगे शक्ति भाई पर गदा भाई पर आतीया जा महागा गलु राति एगारटा बेल पहुँचल ठाकुर उकल छात रुहति आम तल छात बसलु बैग पत्र रखीदलु पहांता जिते बड़े राति चारिटा पखापाखि से शक्ति भाई गदा भाई समस्त पलैलु गाधिक आसलु जरिये गाधि आसिकी सब बसीचु किंतु ता पूर्व पहुँचवा भितर आम शक्ति भाई पचारे ठाकुर अच्छा ना से भाई जे जगती से ठाकुर पाखे जो मैंने प्रहरी था से कहले ठाकुर कल सात दिन पखापाखि है आसंता का सतटा समय आसबे फेरबे एक आमको कहले जदि कह भाई शक्ति भाई आज आसीचे ये बाट तेब आम दर्शन करवा सतटा बेल तो देखा हम आ किंतु आ गए जिनस देख ली जे शक्ति भाई जिते बटन रोते घटन रु आम राति नौटा दसटा बेल बाहर जदि बाहर भितर सी कहले आमको देख कौन यपूर आई टीकाटा मो हाथ लगे ये ठाकुर को सका पिंधा हे आर्पूरटा पूजा कराब ये कहीकि चंदन टीके हाथ में धोले एमती जाकी धरी था आम गलु सका गाधिलु से चंदन सब से हाथ में जाकी रखि था गाधवा पर भी से चंदन था आर्पूर पकेट रखि था आम गाधि बुड़ी ठाकुर उपर छात आम तल छात बसीचु सतटा समय है पचरा शक्ति भाई पचारे जो ठाकुर आसिले सी कहले ना आसीना पुणी अपेक्षा कर किसी समय देखा आम
अपेक्षा करी एगारटा बाजिगला समय शक्ति भाई छुआ छोट छोट दिज से भोक कांदवाक लगे जदि से छुआ कांद भोक वाला कांदे कांदवा भितर शक्ति भाई ठाकुर को रागी कहले छिड़ा पड़ी कहले बेग धर से ठाकुर कौन देखे कबाट देखी भितर छुआ का भोक कांदवाक आरंभ कले तेणु आ ठाकुर घरे था आम चल पल आसवा नहीं कथा शक्ति भाई पाटू सरी ना सांग सांगे से उपर आसे जन भाई कहले आ शक्ति भाई तुमको ठाकुर डाकुं सांगे सांगे डाक आसीगला चल चल दर्शन करवा दी घर को पलैवा आम गलु ठाकुर पाखे दर्शन करुचु समस्त चका माड़ी ठाकुर सामने बसीचु शक्ति भाई धरी जो चंदन ठाकुर को लगे यू जिनस आम शक्ति भाई सांगे जाबू अनुभूति पाई आत जिनस अनुभूति से निजे सृष्टिकर्ता ये सब को जाणी अजणा होती आम भाई भी मैंने तेणु समस्त भाई भी मानक अनुरोध करुच्ची जे निजे से सृष्टिकर्ता आप कर्मधारा कले आपण मैंने भी ठाकुर अनुभूति पाई संदेह ना मुक आजिकार अनुभूति रखुची परवर्ती पर्यायर पुणी आरंभ करवा।